क्या आपने सोचा है अगर कोई इंसान आवाज की रफ्तार से यानी स्पीड ऑफ साउंड से दीवार से टकराए तो क्या होगा? मजाक नहीं, सच में वो इंसान धूल में बदल जाएगा। इसी बात को साबित करने के लिए मिथबस्टर नाम की एक शो कंपनी ने एक प्रोग्राम किया जहां उन्होंने एक डमी बॉडी के नीचे सेट रॉकेट लगाया जिसकी रफ्तार करीब 1250 किलोमीटर प्रति घंटे थी। जैसे ही वो डमी बॉडी दीवार से टकराई वहाँ कुछ भी नहीं बचा। जब फुटेज को अल्ट्रा स्लो मोशन में कर देखा गया तो पता चला डमी बॉडी पूरी तरह धूल बन चुकी है। यानी कोई इंसान सच में इतनी तेज रफ्तार से किसी चीज से टकराए तो बचने के जरा भी चांस नहीं।